अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, सब कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो आज हम सुबह के टाइम छत आ चुके हैं और मैं और उस्मान है दोनों, ठीक है। तो अभी हम दोनों दिखाएंगे आपको अपने पेट्स और जो है रैबिट हैं, जो भी परिंदे हैं ना, सब मैं आपको अभी दिखाएंगे इंशाल्लाह इसी ब्लॉग के अंदर। और एक और गुड न्यूज़ है, ठीक है। हमने दो चीज़ें और लाई हैं। कौन सी हैं उस्मान, भी पता आपको? तो यार उस्मान अली ने बता दिया है कि हम लेके आए हैं न्यू वाले बिजन, और माशाल्लाह बहुत ही प्यारे वाले बिजन है। ये नहीं पता उस्मान को कि कौन सी वाली नस्ल है बिजन, ठीक है। तो अभी हम आपको दिखाते हैं वो बिजन। तो ये हैं कुछ हमारे पहले वाले बिजन, माशाल्लाह ये भी पेड़ लग चुका है। इंशाल्लाह ये जल्दी जल्दी जब अंडे देने वाले हैं, ये भी अंडे देंगे। और ये ब्लैक टेल जो है ये भी अंडे देंगे, ये भी देंगे इंशाल्लाह। और दूसरा जो पेयर लेके आए हैं हम, वो भी अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वो है ये वाला, माशाल्लाह ये वाला दोस्तों, ये हाँ जी, ये वाले हैं गुब्बारा बिजन, ठीक है। इनको बोलते हैं गुब्बारा है। तो ये वाले हैं हमारे दोस्तों गुब्बारा बिजन। तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बिजन है। तकरीबन इनकी जो हाइट है ना, तो तकरीबन ऐसे ही लग रहा है जैसे चील है, ठीक है। उकाब होता है जिस तरह का, इस तरह की इनकी हाइट है। और माशाल्लाह बहुत ही प्यारे वाले होते हैं। इनके पाँव के ऊपर इतने ज़्यादा जो है ना ये पर हैं, तो इतने प्यारे लग रहे हैं। ये मेल है और ये फीमेल है, ये वाली। तो इंशाल्लाह भी ये बच्चे हैं और भी बड़े होंगे और बहुत ही प्यारे बनेंगे। तो इंशाल्लाह इनकी वीडियो जो है, इनका तरीक़ाकार है, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे रखते हैं कैसे नहीं रखते, ठीक है। और तो मान ली मैंने इधर कैमरा किया था, डांस काला था, अभी दस्ती नाल ही रुक चुका है। क्या है? हाँ उस्मानी, कैसे लगे बिजन ये आपको? हाँ बिजन आपको कैसे लगे? प्यारे हैं या नहीं प्यारे? पक्की बात है दोस्तों। शुक्र है उस्मान अली बोल रहा है कि बिजन प्यारे हैं, ठीक है। तो बिजन माशाल्लाह वैसे भी बहुत ही प्यारे बिजन हैं। और हमारे पैरट जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फ्रेश हैं, हैप्पी हैं। और हमारे जो पैटों के बच्चे हैं दोबारा से ना, बाहर पैटों के बच्चे तो बाहर आ चुके हैं, लेकिन दोबारा से जो फीमेल है उन्होंने दोबारा अंडे देने शुरू कर दिए हैं। तो अब फिर दोबारा से बच्चे आना शुरू हो चुके हैं। इंशाल्लाह दोबारा से बच्चे ताज़े जो हैं, छोटे छोटे से निकलने शुरू हो चुके हैं। पहले वाले जो हैं ये बैठे हैं, एक ये बैठा हुआ है, दो वो बैठे हैं साइड पे। तो 4 बच्चे जो वो साइड पे जाके बैठे हैं। और कुछ अल्हम्दुलिल्लाह जो बच्चे हैं ना उड़ना सीख चुके हैं अभी तक। ये जो छोटे हैं ना ये उड़ना नहीं सीखे, लेकिन इंशाल्लाह ये भी जल्दी उड़ना सीख जाएंगे, तो ये भी इनके साथ बैठना शुरू हो जाएंगे। तो पहले वाले जो बच्चे हैं माशाल्लाह वो तो उड़ना सीख चुके हैं, देख सकते हो आप। ये बैठा हुआ है जाक ऊपर, ठीक है। जो छोटे छोटे से थे, बिल्कुल छोटे छोटे से थे, वो वाला है। एक उधर चला गया, कुछ इधर हैं, इसके अंदर है। तो क्योंकि अलग अलग आते हैं तो बच्चे उड़ते थे। एक ये बैठा हुआ है छोटा सा, ठीक है। तो उस्मान ये कब उड़ेंगे यार छोटे वाले? तो ये भी नहीं पता यार, कितने दिन हो चुके हैं आप इनके साथ रहते हो, परिंदे देखते हो इनके साथ, मेरे साथ इनकी केयर भी करते हो, आपको ये भी नहीं पता अभी 5 दिन बाद। तो तकरीबन दोस्तों उस्मान भी बोल रहा, तो वैसे भी ना तो तकरीबन 4-5 दिन के अंदर इंशाल्लाह ये उड़ना लग जाएंगे। अभी इनको उड़ने का ना अच्छे से तरीका नहीं है पता, ठीक है। तो इंशाल्लाह इनको जब तरीका आ जाएगा तो ये भी अच्छे से उड़ सकेंगे। अभी वो बैठे हैं 4 बच्चे, वो बैठे हैं 2-3 ये बैठे हुए हैं। तो अभी देखते हैं कि और भी तो किसी साइड पे नहीं जो आके छुप चुके, क्योंकि अक्सर जो बच्चे होते हैं ना तो थोड़ा सा डर के रहते हैं, क्योंकि हमने बिजन ही बंद किए हुए हैं। बिजनों से डरते हैं तो फिर उनके डर के वजह से ना तो साइड पे लगे रहते हैं, ठीक है। तो अभी हमारे रैबिट जो है माशाल्लाह, रैबिट भी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। हमारे और रैबिट देखें यार, बिजन तो देख लिए हमने, बिजन भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, पैरट भी ठीक हैं। तो अभी देखते हैं अपने बिजन। वो देखो यार बिजन क्या कर रहे हैं। हाँ दोस्तों, बिजनों ने जो ना मट्टी हमने रखी थी उनके अंदर से निकाल के उन्होंने अपनी बेलां जो है ना खुडे निकालनी शुरू कर दी हैं। ये देखो कितनी बड़ी इन्होंने खुडे निकाल दी हैं। देखो यार, वो देखो उस्मान ली, वो ये कितनी बड़ी निकाल दी है यार, हैं दोस्तों। हमारे बिजनों रैप्टरों ने इतने बड़े जो है ना बेलें निकाल दी हैं मिट्टी के अंदर, इतनी बड़ी जो है ना खुडे निकाली हैं इनके, यानी कि ये बच्चे देने वाले हैं उस्मान अली, इसलिए ये निकाल रहे हैं। हाँ जी दोस्तों, लगता है हमारे भी जो है ना रैबिट
उन्होंने बच्चे देने हैं, इसलिए वो ना इतनी इतनी बड़ी बेलें निकाल रहे हैं ना, जिसके अंदर उन्होंने बच्चे देने हैं। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि इसके अंदर तो नहीं दिए ना उन्होंने बच्चे उस्मान अली। डक्स जो है ये भी बैठी हैं आज, तो ये भी नहीं पूल के अंदर नहाने की। हाँ, कि इन्होंने तो नहीं अंडा देना था। नहीं, ये नहीं देना। अच्छा, तो छोटी नदी। तो दोस्तों हमारे जो है ना रैबिट लगता है उन्होंने बच्चे देने शुरू करने हैं अब जल्दी से, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा बेलें निकाल रहे हैं ना, ये खुडे निकाल रहे हैं, तो इसीलिए निकाल रहे हैं कि बच्चे उन्होंने देने हैं। ठीक है, तो ये थी हमारी वीडियो। ठीक है, उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। अभी के लिए खुदा हाफिज़।